हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट लाई हूँ जो कि एक सीरम है, ब्राइट ग्लो विटामिन सी सीरम। और सबसे अच्छी इस प्रोडक्ट की बात है कि ये सिर्फ सीरम आपको 100 रुपीज़ में, जी हाँ, सिर्फ 100 रुपीज़ में मिलता है। हालांकि सीरम बहुत ही महंगे एक्सपेंसिव होते हैं, ख़रीदना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बट नेचर एसेंस ने 100 रुपीज़ के अंदर ही ये आपके लिए सीरम निकाला है, स्पॉटलेस ब्राइटनिंग स्किन इन 7 डेज़। तो जो भी आपके फेस पे दाग धब्बे हैं वो ख़त्म करेगा, ब्राइटर करेगा आपकी स्किन को। विटामिन सी सीरम है ये, 7 डेज़ में आपको रिज़ल्ट मिलेगा। इस पर लिखा हुआ है विथ नियासिनामाइड एंड यूजू लेमन। तो विटामिन सी सीरम है ये, लेमन बेस्ड सीरम है। और इसको हाउ टू यूज़, कैसे यूज़ करना है, तो वो सब मैं आपको बता देती हूँ। बहुत ही अच्छा है और ये बेफिक्र इसको आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये डर्मा टेस्टेड है, जैसे कि इस पे मेंशन है। तो बैक साइड बहुत सारी चीज़ें मेंशन है, ये आप देख सकते हैं। ये आपके दाग धब्बों को कम करेगा, आपकी स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा। और इसमें विटामिन सी है, 50 टाइम्स इस पे लिखा हुआ है। और इसको कैसे यूज़ करना है ये सब मेंशन है। आपके अपने स्किन को क्लीन करना है और 2 से 3 ड्रॉप डायरेक्टली अपने फेस पे और नेक पे अप्लाई करना है। स्मूथ इट जेंटली ओवर द स्किन। और द सीरम प्रिवेंट्स your skin and start working instantly to give you visible result in 7 days। तो आप इसे यूज़ करिए, आपको 7 डेज़ में अच्छा खासा रिजल्ट मिल जाएगा। देख सकते हैं प्राइस मैं आपको बता देती हूँ, 99, ओनली 99 इसका प्राइस है। और 12 ml, यहाँ पे आपको 12 ml क्वांटिटी मिल जाती है। हालांकि छोटी छोटी पैकेजिंग में 10 ही ml होता है, बट इसमें 12 ml है। तो ये आपको लोकल मार्केट में इजी अवेलेबल मिल जाएगा और ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है। सॉरी, मैंने इसे मिंत्रा से नायका से ख़रीदा था, नायका से ख़रीदा था। और बहुत ही अच्छी सेल पे मुझे तो आई थिंक 75 रुपीज़ में ही मिल गया था। बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, नायका फ्राइडे सेल चल रही थी तभी मैंने परचेज़ किया था। तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है, मैंने इसे यूज़ कर लिया है तभी आपसे शेयर कर रही हूँ। तो 15 डेज़ में इसे यूज़ कर चुकी हूँ, तो अच्छा रिज़ल्ट मिल गया। मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग है, आप देख सकते हैं। येलो येलो है, देख सकते हैं आधा ये फिनिश हो गया है। तो इसको मैं अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। और इसमें सच में लेमन की खुशबू आती है। आपकी स्किन को ये काफ़ी अच्छे से नरिश करेगी, हाइड्रेट करेगी और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो प्लीज़ इसको अप्लाई कीजिए और 7 डेज़ में अपना रिज़ल्ट, आपके स्किन पे डार्क स्पॉट्स है, ब्लेमिशेस है और आपकी स्किन का टेक्सचर चेंज हो गया है, तो आप इसे एक बार ज़रूर यूज़ कीजिए। ये ड्राई स्किन को भी सूट करेगा, ऑयली स्किन को भी सूट करेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा मॉइस्चर बेस है और अच्छा है और ऑब्जॉर्ब हो जाता है अच्छे से, आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं करेगा। तो ये ऑल स्किन टाइप को सूट करेगा और काफ़ी नरिश कर देता है, सॉफ्ट बना देता है आपकी स्किन को। तो ये प्रोडक्ट मुझे टोटली वर्थ इट लगा। आप इसे यूज़ करके देखिए एक बार, तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिल जाएगा। आपको ये प्रोडक्ट लोकल मार्केट पे इजीली अवेलेबल है, तो आप ले सकते हैं और ऑनलाइन भी अवेलेबल है। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारी मैं वीडियोस आपसे शेयर करती हूँ। उसके लिए सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो आपके पास पहुँच जाए अच्छे से। तब तक के लिए मिलती हूँ, बाय बाय।